guys, welcome back to my channel. This is Zainabali from Zainab Cookhouse. Today I have come to Thane to explore momos. So there are three outlets which is very famous for momos. First one is Darjeeling Momos, then Momos Corner, and third one is Appetite Momos. So there are a lot of momos wala in Thane, but I am going to only explore three outlets today. So be with us, like, share, comment and subscribe the channel. Do not forget to press the bell icon. If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my head. Guys, finally we have reached to Darjeeling Momos. So this place is known for their varieties of momo. Around 45 to 50 kinds of varieties they have in momo. So let's get inside and let's explore momos. Guys, here is the menu of Darjeeling Momos and More. So I have seen the menu. It's a vast. It's around 45 to 50 categories of different types of momos. So the first one is chicken momo, then veg, then soya and paneer, cheese, chili momo. So they have varieties of like each category. So I'm going to order mushroom steam momo, this one. So I'm going to order mushroom steam momo and chicken tandoori momo. So guys, momos are much loved delicacy and a symbol of unity. So this one is a thinly wrapped momos stuffed with chicken and which is tandoor. So this one is tandoori momos and this one is a mushroom momos, which is served with red chutney and mayonnaise. So I'm going to try with the red chutney. You will get the flavors of chicken, minced chicken with the flavor of masalas, herbs, nicely baked first in tandoor. Or ये जो है ये color से coat किया हुआ है इसका जो wrap है, और जो इतना thin नहीं है, थोड़ा thick ही है. But it doesn't make any difference because taste mein koi bhi kami nahi hai. So this one is perfectly tandoori. As you can see, this is a sign of a good barbecue. Okay. So you will get to see spring onions, coriander leaves and some mixed herbs with minced chicken. So this is a very simple kind of a momo, which is tandoori. This one is मशरूम मोमोज. तो मशरूम भी मैंने कभी ट्राई नहीं किया है. सो आई नॉट हैव दिस विद चटनी. अ वेरी सबटल टेस्ट, वेरी सिंपल टेस्ट. यू विल गेट द चंक्स ऑफ स्मॉल चंक्स ऑफ मशरूम्स, अगेन मिक्स हर्ब्स. सो आई थिंक इसका जो मसाला है वो सेम ही है, सिर्फ इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो अलग है. जैसे इसमें चिकन मिन्स है और इसमें मशरूम है, बाकी का मसाला जो है वो अच्छा है और सिंपल है और सेम है. लेट्स टॉक अबाउट द चटनी. सो द चटनी इज़ नॉट एन ऑथेंटिक वन, बट या दिस चटनी गोज़ गुड विद दिस मोमोज. इट हैज़ अ टैंगी टेस्ट और चिली अच्छा सा है इसके अंदर, नॉट सो हॉट, वेरी माइल्ड. And mayonnaise, I don't eat mayonnaise. So yeah, overall this I will recommend it. If you want to come, you can come here and you can try any kind of momos because there are varieties. Guys, now we have reached to Momos Corner. We had first in Darjeeling Momo, now it's Momos Corner. So this is not a shop, this is a street stall near Summer Castle, Castle Mill. तो ये कोई शॉप नहीं है, ये एक स्टॉल है जहाँ पे आपको वेराइटीज़ ऑफ मोमो मिलता है. तो मैं यहाँ पे सिंपल दो मोमो ट्राई करूँगी, जो है चिकन एंड वेज, बोथ विल बी स्टीम. Here is the order. This one is chicken and this one is veg. So this one is 4 piece for 45 rupees, chicken steam, and this one vegetable wala is for 40 rupees. So you can see the veggies inside. So this is also a subtle taste, I guess. ये basically मुझे Indian flavors लग रहा है इसमें, थोड़ा ज़्यादा
I don't feel like having chutney with this. This goes like alone only. अच्छा लग रहा है ये. वेजीज का बात करें तो इसमें ज़्यादातर गोभी है, शिमला मिर्ची है, गाजर है, स्प्रिंग ऑनियंस है, ब्लैक पेपर है और सॉल्ट है. इसके अलावा इसके अंदर कुछ भी नहीं है. और इसका अगर लेयर बात करें तो मुझे लगता है कि दिस इज़ नॉट कम्प्लीटली स्टीम, क्योंकि इसमें थोड़ा सा आपको कच्चापन लगेगा, इसके आटे में आपको थोड़ा कच्चापन लगेगा. आई एम टॉकिंग अबाउट वेज वाला. ठीक है, लेट्स सी अबाउट चिकन. सो यू कैन सी इट हैज़ अ थिक लेयर. ओके, और ये आपको लगे, मुझे नहीं लग रहा है कि परफेक्टली कुक्ड है. इसको थोड़ा और स्टीम की ज़रूरत थी. सो लेट्स सी चिकन का फीलिंग जो है वो प्रॉपर नहीं है. फीलिंग जितनी होनी चाहिए उतनी नहीं है. ओके, द चिकन इज स्टिल रेड इन फ्रॉम इनसाइड, इट्स नॉट कुक्ड प्रॉपरली. उसको स्टीम प्रॉपरली नहीं किया गया है. अब स्टीम ही नहीं किया है प्रॉपरली तो इट्स वेरी डिफिकल्ट टू टेल यू द टेस्ट, बिकॉज उसका कच्चापन आ रहा है. सो आई वॉन्ट रिकमेंड एनी बडी टू कम हियर. हो सकता है कभी कभी होता है, बट या नॉट अ गुड चॉइस ऑफ हैविंग मोमोज हियर. फाइनली थर्ड आउटलेट इज एट द एपेटाइट मोमोज. एपेटाइट मोमोज आप सभी को पता होगा जो मुंबई और थाने में रहता है. दिस इज़ वेरी नियर टू स्टेशन, नॉट नियर टू स्टेशन, इट इज़ नेक्स्ट टू स्टेशन ओनली. एंड आई हैव ऑर्डर्ड चिकन अचारी, चिली पनीर, सॉरी चिली चीज़ एंड पनीर अचारी. सो दिस वन इज़ पनीर अचारी विच इज़ 65 rupees हाफ. दिस वन इज़ चिकन अचारी, दिस इज़ फॉर 75 rupees हाफ. एंड दिस वन इज़ चिली चीज़, दैट इज़ फॉर 75 rupees हाफ. सो गाइज, मैंने ये देखा है कि इवन दो आई हैव ऑर्डर्ड स्टीम, बट इसमें आपको ऑयल नज़र आएगा. तो ये हेल्दी है भी और नहीं भी. सो लेट्स सी, लेट्स ट्राई. फर्स्ट विल ट्राई ऑफ पनीर. So you can see the chili flakes, you can see chicken mince and इसमें ज़्यादा chili flakes ही है. Even though it's a little shiny of oil, but it is nice, very nice. So now they have started giving chutneys like this in pouches, but I don't require chutney. If you want to try, you can try it. Let's try some paneer wala. जैसा नाम है वैसा ही टेस्ट है. सो दिस इज़ अ थर्ड आउटलेट जहाँ पे मैंने विजिट किया है आज. फर्स्ट वन वॉज दार्जिलिंग मोमो, सेकेंड वन वॉज मोमोज एंड मोर, एंड थर्ड वन इज़ एपेटाइट. बट दिस इज़ माइंड ब्लोइंग, दिस इज़ फैबुलस. जैसा हमें मोमोज चाहिए था वो ऐसा ही है. बट दिस इज़ नॉट कम्प्लीटली अ ट्रेडिशनल मोमोज विच वी ईट, स्टीम वाइट और एकदम सब्टल टेस्ट, एकदम लाइट टेस्ट, वैसा नहीं है ये. दिस हैज़ देयर ओन टेस्ट, इट गिव्स अ लॉट ऑफ इंडियन फ्लेवर. और इसका जो शीट है वो भी थोड़ा थिक है, बट नो प्रॉब्लम. जैसा इसका साइज है, इसमें फिलिंग बहुत ज़्यादा है. ये छोटा है बट फिलिंग भी बहुत ज़्यादा है. यू विल नॉट गेट द फिनिशिंग ऑफ एनी मोमोज. आपका मोमोज ये ओवर स्टीम किया हुआ रहता है तो इसलिए ये ऐसा क्रैक हो जाता है. बट टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा. दे विल सर्व यू पाइपिंग हॉट. मैक्सिमम टाइमिंग फॉर डिलीवरी इज 10 minutes. आपको 10 मिनट रुकना पड़ेगा. इवन दो टुडे इज़ नॉट सो क्राउडेड ईयर, आपको यहाँ पे लिटरली खड़े रहना पड़ता है आधे घंटे से एक घंटे तक, बिकॉज इतना रश है. जस्ट बिकॉज ये स्टेशन के पास है एंड दिस इज़ वेरी फेमस. सो गाइस, आई एम गोइंग टू कंटिन्यू विद दिस. डू लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन एंड डू नॉट फॉरगेट टू कमेंट अस.